In this lecture, we will discuss about the electrode potential. What is electrode potential? When any metal is dipped into a solution of its own ions, for example, copper rod is dipped in copper sulfate solution, zinc rod is dipped in zinc sulfate solution, silver rod is in silver nitrate solution. So when we put any metal to its to a solution of its own ion, then these three things are possible. First is nothing will take place, no reaction. Second is oxidation take place on the rod. This will happens only when the rod has more tendency to lose electron as compared to your solution. So rod lose electron means oxidation take place. Third is when the reduction take place on the rod. This will happen only when your solution is a more tendency to give electron. Then the rod must take electron. That is reduction. So when any metal is dipped into a solution of its own ion, either oxidation take place on that electrode or reduction take place on that electrode. Or third, no reaction. So in first two cases, when oxidation take place or reduction take place, then due to this oxidation and reduction, as we studied in last lecture, in the oxidation half cell, solution become positive with respect to electrode. Let's see again. Suppose this is a solution and I put a rod in it. Say this is a zinc rod and this is your zinc sulfate solution. So when zinc rod put into zinc sulfate, oxidation takes place. This zinc rod that lose electron into the solution. It means your rod has more tendency to give electron as compared to the solution. So when it lose electron, actually Zn2 positive is continuously being added to the solution. So solution में पहले कौन से ion present है? Zn2 positive ion present है, उसमें sulfate ion भी present है. लेकिन अब Zn2 positive ion की concentration धीरे-धीरे बढ़ रही है. और जो जिंक रॉड है उसका वेट है जो वो कम हो जाएगा. लिख लेते हैं वेट ऑफ जिंक रॉड दैट डिक्रीजेस. चार्ज डेवलपमेंट, अब आपका जो ये सॉल्यूशन है इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो जाएगा बिकॉज जिंक आयन ऐड हो रहे हैं और जो रॉड है इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा. दिस हैपन्स व्हेन ऑक्सीडेशन टेक प्लेस. नाउ one more example. Now we have another beaker in which suppose we put a copper rod. And copper rod is put into a copper sulfate solution. So on copper rod reduction takes place. When the reduction takes place, there will be a negative charge on the solution and positive charge on the electrode. So here the weight of copper rod that increases. The electrochemical cell में भी last lecture में पढ़ा था कि जब हम zinc और copper को join करेंगे wire के साथ तब ये पूरा electrochemical cell बनता है. ये जो है दिस इज हाफ सेल, वो जो है दैट इज आल्सो हाफ सेल. किसी भी हाफ सेल का जो पोटेंशियल होता है, अब व्हाट इज इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, सेपरेशन ऑफ चार्ज इज देयर. व्हेन यू पुट एनी रॉड, एनी मैटर रॉड इनटू इट्स सॉल्यूशन ऑफ इट्स ओन आयन, चार्ज सेपरेशन टेक प्लेस. बोथ दी केसेस चार्ज सेपरेशन टेक प्लेस. And due to this charge separation,
a potential is developed. Potential is 12. That potential is called electrode potential. So electrode potential indicate the tendency of a rod to lose or gain electron. So it means depending upon whether the oxidation is going on the electrode or reduction is going on the electrode. So electrode potential is of two types. आपका जो electrode potential है वो दो type का होगा. अगर तो रॉड के ऊपर ऑक्सीडेशन हो रही है तो उसको बोलेंगे ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, जैसा इसमें हो रहा है. अगर उसके ऊपर रिडक्शन हो रही है तो उसको बोलेंगे रिडक्शन पोटेंशियल, जैसा इस कंटेनर में हो रहा है. सो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल एंड रिडक्शन पोटेंशियल आर द टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रोड पोटेंशियल. बाय एसआई साइन कन्वेंशन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल is by default is reduction potential. Now there is one word that is called EMF. EMF, that is a electromotive force. So this is a potential which is dwelt on the single half. Like what is actually EMF? EMF is a potential dwelt on a one half. The difference in potential of two half cell is known as electromotive force. Means जो यहां पे potential dwelt हुआ, there is a charge separation, potential is dwelt, that is called electrode potential. Electrode potential is called oxidation potential. अगर यहां पे oxidation हो रही है, electrode potential is called reduction potential. अगर यहां पे reduction हो रही है. तो ईएमएफ क्या होगा, जब हम इन दोनों को आपस में जोड़ देंगे, उसका पोटेंशियल और है, इसका पोटेंशियल और है, उसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कुछ और है, इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कुछ और है, इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो इसके पोटेंशियल को रिप्रेजेंट करेंगे ई जेड एन, जेड एन टू प्लस. ये इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है. ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कैसे पता चलता है, जेड एन इज गोइंग टू चेंज इन टू Zn2. Zn जो है वो Zn2 पॉजिटिव में चेंज हो रही है जैसे ये रिएक्शन दिखा. इसको बोलेंगे इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल OP. इसीलिए रिडक्शन पोटेंशियल लिखना हो तो हम क्या लिखेंगे, आगे Zn2 पॉजिटिव फिर Zn, ये बन जाएगा इसका रिडक्शन पोटेंशियल. रिडक्शन पोटेंशियल और ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जो है उसके उसको चेंज करना हो एक दूसरे में तो सिर्फ क्या करना है, हमें साइन नेगेटिव कर देना है. तो इस सेल का जो रिडक्शन पोटेंशियल है ई जेड एन टू पॉजिटिव जेड एन स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल वो दिया होगा 0.76 वोल्ट. ई नॉट का मतलब होता है स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल. रिडक्शन पोटेंशियल को मैंने बोला हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल भी कह सकते हैं. स्टैंडर्ड का यहां पे मीनिंग क्या है, स्टैंडर्ड का यहां पे मीनिंग है आपका जो इलेक्ट्रोलाइट है उसकी कंसंट्रेशन जो है वो होनी चाहिए 1 मोलर. ये जो इलेक्ट्रोलाइट है उसकी कंसंट्रेशन होनी चाहिए 1 मोलर और टेम्परेचर जो है वो होना चाहिए 298. तो वो बन जाता है स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल. इसी तरह से इसका इस सेल का स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल प्लस 0.34 होता है. तो अब ईएमएफ कैसे निकालेंगे, अगर हम इन दोनों सेल को आपस में ज्वाइन कर देते हैं जैसे हमने किया था इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में जिसको हम डैनियल सेल भी बोलते हैं. तो उसमें अगर हम दोनों को कनेक्ट कर दें तो ईएमएफ निकालने का मेथड क्या होता है, अब इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैथोड माइनस, जैसे इसमें पोटेंशियल जा रहा है. इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या होता है एक सेल के ऊपर, जैसे इसका पोटेंशियल है 0.34, इसका पोटेंशियल है -76. सो दिस इज इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, दिस इज ऑफ वन हाफ सेल एंड व्हेन वी कनेक्ट टू सेल्स द नेट पोटेंशियल इज कॉल्ड ईएमएफ. नेट पोटेंशियल इज कॉल्ड ईएमएफ. इसको कैसे लिखेंगे, ईएमएफ ऑफ सेल
ई नॉट ऑफ कैथोड, ये रिडक्शन लेना है ई नॉट ऑफ एनोड, ये दोनों के दोनों क्या है ई आर पी रिडक्शन पोटेंशियल। तो ईएमएफ तब होता है जब हम दो सेल को आपस में जोड़ दें, नेट जो ईएमएफ आएगा। तो डिफरेंस इन पोटेंशियल ऑफ टू हाफ सेल इज नोन एज इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स ऑफ द सेल और द सेल पोटेंशियल। ईएमएफ और इलेक्ट्रो पोटेंशियल डिफरेंस में क्या डिफरेंस है दोनों में? पोटेंशियल डिफरेंस होता है द डिफरेंस ऑफ द इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ टू इलेक्ट्रोड व्हेन द सेल इज अंडर ऑपरेशन, दोनों में जो डिफरेंस आ जाएगा। ईएमएफ होता है दैट इज अ पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन टू पोटेंशियल व्हेन नो करंट इज फ्लोइंग इन द सर्किट, जब कोई करंट फ्लो नहीं कर रहा तब दोनों में जो डिफरेंस है उसको बोलते हैं ईएमएफ। तो ऐसे हम ई सेल इसकी जो है वो निकालते हैं। तो अब मैं एक बार से फिर इसको रिव्यू कर देता हूं। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो है दैट इज अ टेंडेंसी ऑफ एन इलेक्ट्रोड टू लूज और गेन द इलेक्ट्रॉन। जब भी हम किसी मेटल को उसके सोल्यूशन में रखते हैं तो उसकी टेंडेंसी होती है या तो वो इलेक्ट्रॉन लूज करेगी, उसके ऊपर ऑक्सीडेशन होगा, अगर ऐसा होता है तो उसको ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कहेंगे, या वो मेटल इलेक्ट्रॉन गेन करेगी, रिडक्शन होगी, तो उसी उस केस में हम उसको रिडक्शन पोटेंशियल कहेंगे। तो क्यों होता है पोटेंशियल ड्वेल? क्योंकि जब भी हम मेटल रॉड को सोल्यूशन में रखेंगे सोल्यूशन के ऊपर और मेटल रॉड के ऊपर ऑपोजिट चार्ज आता है, चार्ज सेपरेशन होती है जिसकी वजह से पोटेंशियल ड्वेल होता है और उसी पोटेंशियल को हम कहते हैं इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। अब ये जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है इसकी वेरिएशन पढ़ेंगे विद कंसंट्रेशन एंड टेम्परेचर, क्योंकि जो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है उसमें कंसंट्रेशन भी फिक्स है 1 मोलर और उसमें टेम्परेचर भी फिक्स है 298 केल्विन। जब हम टेम्परेचर चेंज करें या हम उसका पोटेंशियल जो कंसंट्रेशन चेंज करें इलेक्ट्रोलाइट की, तब हमारा इलेक्ट्रोड पोटेंशियल चेंज होगा। तो वही वेरिएशन हम पढ़ेंगे, लिख रहे हैं वेरिएशन ऑफ इलेक्ट्रोड पोटेंशियल विद कंसंट्रेशन, और इसी वेरिएशन ऑफ इलेक्ट्रोड पोटेंशियल विद कंसंट्रेशन को हम बोलते हैं नर्नस इक्वेशन, इसको बोलते हैं नर्नस इक्वेशन। तो जब भी हम कंसंट्रेशन 1 मोलर है तब तो स्टैंडर्ड होगा, जब 1 मोलर नहीं है तब वो कंसंट्रेशन का इफेक्ट जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल पे पड़ेगा। तो ये हम पहले तो डेरिवेशन नर्नस इक्वेशन पूरा ड्राइव करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं फ्रॉम थर्मोडायनामिक्स। थर्मोडायनामिक्स में हमने एक रिलेशन पढ़ा था डेल्टा जी नॉट फ्री एनर्जी चेंज, स्टैंडर्ड फ्री एनर्जी चेंज इक्वल टू दिस इज डेल्टा जी एंड दिस इज डेल्टा जी नॉट। नॉट मींस स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड मींस आर दी कंडीशंस, पर्टिकुलर कंडीशंस, प्लस 2.303 RT log क्यूब। इसमें डेल्टा जी है गिब्स फ्री एनर्जी चेंज, गिब्स फ्री एनर्जी चेंज, डेल्टा जी नॉट है स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी चेंज, R है आपका कांस्टेंट, T है टेम्परेचर केल्विन में, Q होता है रिएक्शन कोशेंट, इस Q इज रिएक्शन कोशेंट। कैसे कैलकुलेट करते हैं? कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट अपॉन कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट। तो इक्विलिब्रियम पे जब भी इक्विलिब्रियम बनता है एट इक्विलिब्रियम डेल्टा जी क्या हो जाता है? जीरो। इक्विलिब्रियम पे डेल्टा जी क्या हो जाएगा? जीरो। तो अगर ये जीरो हो गया तो इसको हम इधर ले जाएं, डेल्टा जी नॉट जो हो जाएगा माइनस 2.303
आर टी लॉग इक्विलिब्रियम बन गया, तो अब इसको हमने रिप्लेस कर दिया के इक्विलिब्रियम से। तो ये नई इक्वेशन बन गई, डेल्टा जी नॉट इक्वल टू माइनस 2.303 आर टी लॉग के इक्विलिब्रियम। नाउ व्हाट इज यूजफुल वर्क, एक रिलेशन था यूजफुल वर्क डन। कोई भी सिस्टम काम कब करता है, जब उसकी फ्री एनर्जी जो है वो डिक्रीज हो, तो हम लिखते थे डिक्रीज इन फ्री एनर्जी। कोई भी सिस्टम काम करेगा तो उसकी फ्री एनर्जी जो है वो डिक्रीज होगी, इसीलिए हम लिखते थे थर्मोडायनामिक्स में डेल्टा जी शुड बी नेगेटिव। तो हम लिखेंगे वर्क डन यूजफुल इक्वल टू डिक्रीज इन फ्री एनर्जी। तो ये जो यूजफुल वर्क है यही हमारा इस केस में क्या बन जाता है, इलेक्ट्रिकल वर्क, क्योंकि हम सेल की बात कर रहे हैं तो ये इलेक्ट्रिकल वर्क हो जाएगा। तो इलेक्ट्रिकल वर्क डब्ल्यू ई किसके इक्वल होगा, चार्ज फ्लोइंग थ्रू दी सर्किट इनटू पोटेंशियल। तो चार्ज के लिए हम क्या करें, लेट एन फ्रेडे ऑफ चार्ज इज फ्लोइंग थ्रू दी सेल, एन फ्रेडे ऑफ चार्ज इज फ्लोइंग थ्रू दी सेल, पोटेंशियल डिफरेंस ई वोल्ट। फैराडे यहां पे आ जाता है, चार्ज वन फैराडे किसकी इक्वल होता है, वन फैराडे दैट इज इक्वल टू चार्ज ऑन वन मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, चार्ज ऑन वन मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन, और वन फैराडे की वैल्यू होती है 96500 कूलम। इसी चैप्टर में आगे हम ये यूज करेंगे। तो कैलकुलेट कैसे करेंगे वन फ्रेडे को, एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है 1.6 इंटू 10^-19 जूल, सॉरी कूलम। तो एक मोल पे कैसे करेंगे हम, 1.6 इंटू 10^-19 को मल्टीप्लाई कर देंगे एवोगैड्रो नंबर से, तो 1.6 इंटू 10^-19 कूलम इंटू एवोगैड्रो नंबर। तो ये कैलकुलेट करोगे तो आपके पास अप्रोक्सीमेटली 96500 कूलम आ जाएगा। सो दिस इज योर वन फ्रेडे। सो व्हेन वन फ्रेडे एन फ्रेडे ऑफ इलेक्ट्रिसिटी पास थ्रू देन व्हाट विल बी वर्क डन, तो वो चार्ज कितना हो जाता है, वर्क डन इक्वल टू कैसे हो गया, एन फ्रेडे मींस एन एफ, एन फ्रेडे मींस एन एफ एंड पोटेंशियल इज ई, तो ये बन जाता है एन एफ ई। सो इस बिकम इक्वल टू एन एफ ई, तो ये किसके इक्वल आ जाएगा, माइनस डेल्टा, ये देखो इसमें ये वर्क है यहां पे ले जाओ, तो डेल्टा जी किसके इक्वल आ जाएगा, माइनस एन एफ ई। दिस इज वर्क डन, स्टैंडर्ड स्टेट में लेंगे तो वो आ जाएगा डेल्टा जी नॉट इक्वल टू माइनस एन एफ ई नॉट। तो अब डेल्टा जी और डेल्टा जी नॉट इनमें से मैक्सिमम वर्क कौन सा होगा, जब हम सेल नया लेके आए हैं उसका ई नॉट स्टैंडर्ड है, चेंज नहीं हुआ, क्योंकि जब यूज करेंगे तो तब तो चेंज हो जाएगी उसकी कंसंट्रेशन। तो मैक्सिमम वर्क होगा इसमें डेल्टा जी नॉट, डेल्टा जी नॉट इज योर मैक्सिमम वर्क डन बाय योर सेल। नाउ अब हम ये वैल्यू जो है डेल्टा जी नॉट की ये खुद करेंगे इस इक्वेशन के अंदर टू गेट द फाइनल रिएक्शन। तो अब हम इसमें करते हैं, क्या था डेल्टा जी, डेल्टा जी था माइनस एन एफ ई, और डेल्टा जी नॉट क्या था, दैट इज माइनस एन एफ ई नॉट। तो ये वैल्यू इस इक्वेशन के अंदर पुट कर देंगे,
तो ये बन जाएगा माइनस एन एफ ई, ये बन जाएगा माइनस एन एफ ई नॉट प्लस 2.303 आरटी लॉग प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट। अब हम डिवाइड कर देंगे, डिवाइड बोथ साइड्स बाय माइनस एनएफ। तो माइनस एनएफ से डिवाइड करेंगे तो ये बचेगा ई, ये बचेगा ई नॉट प्लस, प्लस माइनस आ जाएगा जब डिवाइड करोगे, 2.303 आरटी बाय एनएफ लॉग कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट। तो ये इक्वेशन आपकी जो है वो बन जाएगी। सो ये आपका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल का जो इक्वेशन है वो बन गया। अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे। इसमें जो चीज यूज कर रहे हैं वेरिएबल वो पहले देते हैं, ई जो है इसको ई सेल भी लिखते हैं, दैट इज इलेक्ट्रोड पोटेंशियल एट एनी कंडीशन। एनी कंडीशन मीन्स व्हेन द कंडीशंस आर नॉट स्टैंडर्ड। ई नॉट इसको हम ई नॉट सेल भी लिखते हैं, दिस इज स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। स्टैंडर्ड मीन्स व्हेन द कंसंट्रेशन इज 1 मोलर एंड टेम्परेचर इज 298। एन आपका हो जाता है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर्ड एनोड टू कैथोड। एफ आपका फेरेडे, आर गैस कॉन्स्टेंट, टी टेम्परेचर, पी प्रोडक्ट और आर हो जाता है रिएक्टेंट। इन सब की वैल्यू अगर हम इस चीज को सॉल्व करें तो इसमें है 2.303। आर की वैल्यू क्योंकि हम वर्क डन एनर्जी की बात कर रहे हैं तो 8.314, 298 टेम्परेचर, एन और 96500। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा 0.059 बाय एन। तो आप ओवरऑल इक्वेशन लिख लेते हैं, ई सेल इक्वल टू ई नॉट सेल माइनस 0.059 बाय एन लॉग कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट। तो ये आपकी पूरी हो जाती है नर्मेस्ट इक्वेशन। न्यूमेरिकल के अंदर हम 0.059 को 0.06 ही लेंगे। तो इसके बेस पे एक छोटा सा ग्राफ भी है, ग्राफिकल प्रॉब्लम भी आ सकती है इस इक्वेशन के बेस पे। तो ये आपकी हो गई नर्मनेस्ट इक्वेशन जिसके बेस पे प्रॉब्लम्स आती हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर। अब अगर हम इसको ग्राफिकली रिप्रेजेंट करें, मैं इस साइड ले लेता हूं लॉग पी प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट, इस साइड मैं ले लेता हूं ई सेल। तो आपका ग्राफ जो वो ऐसा होगा, ये पॉइंट किसको रिप्रेजेंट कर रहा है आपका ई सेल, और इसकी स्लोप जो है वो किसके इक्वल होगी माइनस 0.59 बाय एन। तो इसके स्लोप के बेस पे भी क्वेश्चन जो है आपसे पूछ सकते हैं। तो ये थी नर्मनेस इक्वेशन। अब हम हाफ सेल्स के लिए इक्वेशन लिखेंगे और उसकी रिप्रेजेंटेशन जो है वो करेंगे। तो जब भी कंसंट्रेशन चेंज होगी किसी भी सेल में तो स्टैंडर्ड कंडीशंस नहीं रहेंगी, तब हम नर्मनेस इक्वेशन जो है वो यूज करेंगे। इसके बाद आ जाता है हमारे पास हाफ सेल्स देयर रिएक्शंस। तो पहले ऑक्सीडेशन हाफ सेल का करते हैं फिर उसके बाद रिडक्शन हाफ सेल का करेंगे। तो फर्स्ट है एनोड हाफ सेल, एनोड हाफ सेल पे क्या हो रहा है ऑक्सीडेशन हमें पता है, और ऑक्सीडेशन होती है हमारी लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन जैसे जेड एन सॉलिड चेंजिंग इन टू जेड एन टू पॉजिटिव प्लस टू इलेक्ट्रॉन।
तो यहां से एक चीज तो सीधी क्लियर हो गई आपकी कि एन की वैल्यू जो है वो 2 आ जाएगी, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर्ड, ये दो इलेक्ट्रॉन ही कैथोड पे जाएंगे। स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, ई नॉट, पहले मैं बता चुका हूं जैसे ही रिएक्शन के अंदर लिखा हुआ है, जेड एन पहले, जेड एन टू पॉजिटिव उसके बाद, और इसकी जो वैल्यू है वो आपको दी है +76। अगर आपको इसको रिडक्शन में कन्वर्ट करना है रिडक्शन पोटेंशियल में, तो वो बन जाएगा ई नॉट जेड एन अब्लीक जेड एन, तो इसमें आ जाएगा माइनस साइन, तो ये डिफरेंस होगा, इसका बहुत ध्यान रखना है। इसी के लिए हम नॉनलेस इक्वेशन लिखेंगे, तो नॉनलेस इक्वेशन में पहले लिखेंगे ई जेड एन टू पॉजिटिव, ई नॉट जेड एन टू पॉजिटिव माइनस 0.0591/2 लॉग किसका आ जाएगा, ये प्रोडक्ट, ये रिएक्टेंट, इसकी तो कंसेंट्रेशन वन रहेगी, तो सिर्फ क्या आ जाएगा यहाँ पे जेड एन टू पॉजिटिव आयन की कंसेंट्रेशन, तो ये इसकी हो जाती है नॉनलेस इक्वेशन हाफ सेल की। तो इसको हम इन जनरल भी लिख सकते हैं, इन जनरल कैसे लिखेंगे, ई ऑफ ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, ई नॉट ऑफ ऑक्सीडेशन पोटेंशियल माइनस 0.0591/n लॉग कंसंट्रेशन ऑफ आयन जो भी आपको दिया हुआ है, तो ये इन जनरल फार्मूला बन जाता है ऑक्सीडेशन पोटेंशियल का। अब इसकी करेंगे रिप्रेजेंटेशन, रिप्रेजेंटेशन में जैसे ही सेल बना है, इधर है हमारे पास जेड एन सॉलिड, सोल्यूशन में डिप किया है, तो सोल्यूशन की कंसंट्रेशन जेड एन टू एक्वस, यहां इसकी कंसंट्रेशन दी होगी 1 मोलर, और उसके बाद आ जाएगी हमारी सॉल्ट ब्रिज। दूसरी साइड पे आएगा हमारा रिडक्शन हाफ सेल, ये ऐसे भी हो सकता है या फिर ये ऐसे भी दिया जा सकता है, जेड एन सॉलिड अब्लीक जेड एन एसओ फोर एक्वस 1 मोलर, तो यहाँ पे सॉल्ट ब्रिज, ये इसकी रिप्रेजेंटेशन थी। ये हो गया हमारा एनोड हाफ सेल। अब नेक्स्ट करेंगे ये सब कुछ कैथोड हाफ सेल के लिए, तो सेकेंड है हमारे पास कैथोड हाफ सेल। कैथोड पे क्या होती है रिडक्शन, तो हम इसमें एग्जांपल ले लेते हैं कॉपर की, कॉपर टू पॉजिटिव आयन टेक्स 2 इलेक्ट्रॉन टू फॉर्म कॉपर सॉलिड, ये हमारा है एक्वस, एन की वैल्यू यहां पे भी 2 हो गई। अब यहां पे जो रिडक्शन पोटेंशियल है वो सीधा कॉपर टू कॉपर आ जाएगा, इसकी वैल्यू होती है 0.34 वोल्ट। तो नॉनलेस इक्वेशन पहले आएगा ई कॉपर टू पॉजिटिव ऑब्लिक कॉपर इक्वल टू ई नॉट कॉपर टू पॉजिटिव ऑब्लिक कॉपर, उसके बाद आ जाएगा माइनस 0.059/2 लॉग, अब ये प्रोडक्ट है ऊपर 1 और नीचे क्या आ जाएगा आयन, तो ये इक्वेशन होगी। इसको अगर हमने सिंपल फॉर्म में लिखना है तो ये आ जाएगा रिडक्शन पोटेंशियल, E नॉट ऑफ रिडक्शन पोटेंशियल माइनस 0.0591/2 लॉग, अब अगर यहां प्लस कर दोगे तो आयन की कंसंट्रेशन जो है वो ऊपर आ जाएगी, तो ये आपका बन जाता है जनरल इक्वेशन। एंड में करता है इसका रिप्रेजेंटेशन, तो पहले सोल्यूशन लिखा हुआ है तो आप लिखोगे कॉपर टू पॉजिटिव एक्वस 1 मोलर, अब यहां सॉल्ट ब्रिज है, इस साइड आपका क्या आ जाएगा एनोड हाफ सेल, तो यहां पे आ जाएगा कॉपर सॉलिड, तो ये आपकी जो है कैथोड के लिए हो गया। अब इसमें मैं दोनों इक्वेशंस लिख रहा हूं, दोनों को कंसंट्रेशन का इफेक्ट देखते हैं क्या होता है। एक तो आपकी ये होगी रिडक्शन हाफ के लिए, और ऑक्सीडेशन हाफ के लिए लिखा था अभी अभी ओपी ई नॉट ओपी प्लस
0.0591/2, यहां पे माइनस था और कंसंट्रेशन थी यहां पे आईडी। ये थी आपकी ऑक्सीडेशन हाफ सेल के लिए, ऑक्सीडेशन के लिए, और ये था आपका रिडक्शन के लिए। अब फर्स्ट केस में देखेंगे तो अगर आयन की कंसंट्रेशन इंक्रीज होती है तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जो है वो डिक्रीज होगा। अगर ये पार्ट आपका इंक्रीज हो गया सारा तो फिर ये पार्ट डिक्रीज हो जाएगा। सेकेंड केस में क्या है, अगर आयन की कंसंट्रेशन इंक्रीज होती है तो आपका रिडक्शन पोटेंशियल जो वो भी इंक्रीज होगा। तो ऐसे जब हम कंसंट्रेशन आयन की डिक्रीज होगी तो ऑपोजिट डायरेक्शन में, तो रिडक्शन पोटेंशियल एक कम हो रहा है एक बढ़ रहा है, कब तक होगा, जब तक दोनों में इक्विलिब्रियम नहीं बन जाता। तो ये था हाफ सेल के लिए नर्नेस इक्वेशन, उसकी रिप्रेजेंटेशन। अब यही चीज जो है वो हम कंप्लीट सेल के लिए भी करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।